आज उत्तरा देवी के उड़े उड़े हैं होश। आज उत्तरा देवी को सुनाई दे रही है लेजर की आवाज। दरअसल फाल्गुनी ने दे दी है उत्तरा देवी को साफ साफ चेतावनी कि वो नियति से दूर रहे। अब ये तो ह्यूमी और टीवी ने आपको बताया ही था कि उत्तरा देवी ने ही करवाया था नियति का किडनैप और अपनी बिट्टू को बचाने के लिए वहां पहुंची थी फाल्गुनी। फिर उनको बचाने आए थे सुयश। इस पूरे तमाशे के बाद फाल्गुनी आ पहुंची है उत्तरा देवी के पास, जहां वो उन्हें लेजर की आवाज से डरा रही है। चलिए फाल्गुनी से ही जानते हैं कि उत्तरा देवी की हालत खराब करने के लिए उन्होंने कौन सा तरीका अपनाया है। होता ये है कि उन्होंने बिट्टू की किडनैपिंग करवाई होती है, जिसकी वजह से अब मैं बचाने के चक्कर में मेरा ये हाल हो गया है। तो मुझे बहुत ही गुस्सा है उन पे, इसलिए मैं पुलिस बुलवा लेती हूँ। तो वो बहुत ही डर चुकी हैं। एक उनको फ़ोन कॉल आता है लेजर का, तो वो बहुत ज़्यादा डर जाती है कि मैंने तो इसको मार दिया है, तो इसकी आवाज़ कैसे आई। तो वही मैं यहाँ पे उनको बताने आई हूँ कि एक ऐप है जिसमें कुछ भी बोलो तो हरियाणवी में ही आपको रिप्लाई मिलता है, और वही कन्वर्ट करके मतलब वो बोलती है ऐप। तो मैं वही बताने आई हूँ कि देखो मैंने ही ये किया था, पुलिस को भी मैंने बुलाया है, लेकिन आपको बचाया भी मैंने। तो आगे से बिट्टू को कुछ नहीं होना चाहिए। मतलब मैं उनको धमकी दे के जाती हूँ प्रॉपर वाली, कि मेरी बिट्टू को अगर अगली बार कुछ भी किया ना तो आप बचोगी नहीं। वैसे फाल्गुनी, उत्तरा देवी के साथ रह रहकर ये बात तो आपने भी सीख ही ली है कि प्यार और जंग में सब जायज है। तभी तो आपने भी उत्तरा देवी को उन्हीं की भाषा में जवाब देने के लिए साम दाम दंड भेद का रास्ता अपनाया है। क्यों, सही कहा ना हमने? काली माता बन गई अपनी बिट्टू के लिए, और वो बिल्कुल उनकी बोलती बंद हो जाती है। लेकिन जैसे ही मैं जाती हूँ तो वो अपना खुराफाती दिमाग चलाती हैं, और वो फटाफट से बलवान को फ़ोन कर देती हैं कि मुझे तो बस लाश देखनी है लेजर की, कहाँ है उसकी लाश। तो मतलब ऐसा कुछ तो होगा कि वो शायद उन्हें ना पता चल जाए कि मैं ही लेजर थी। जाते जाते ये भी बता दीजिए कि शो में अब और कौन कौन से ट्विस्ट एंड टर्न्स देखने को मिलेंगे। मम्मा का प्यार तो नहीं दे सकती, लेकिन एक बहन की तरह आपको हग और किस जरूर दे सकती हूँ। तो मुझे हग करती है और मुझे किस ही करती है, और फिर मैं उसको बहुत प्यार से बोलती हूँ कि अरे मेरे बिट्टू की प्यारी तो बहुत ही क्यूट है। बहुत ही प्यारी प्यारी है। तो ऐसे करके बहुत स्वीट सा दोनों बहनों का सीन है। उसके बाद सुयश के साथ भी बहुत अच्छा सा सीन है, क्योंकि हम में अब बातचीत नहीं है, तो कैसे ऑकवर्ड सिचुएशंस और क्यूट मोमेंट्स बनते हैं वो भी आज हम करेंगे। तो आपको दिखने को मिलेगा सब कुछ। वेल, आपकी सारी बातें सही हैं फाल्गुनी, लेकिन अब उत्तरा देवी को आप पर हो गया है शक। तो हमारी सलाह बस यही है कि अपना अगला हर कदम आप फूंक फूंक कर रखिएगा। मुंबई से पूजा तिवारी की रिपोर्ट, E24।